तो हम तीनों भाई बहन को रात को इतनी जोरों की भूख लग गई थी, तो हम नीचे किचन में कुछ बनाने के लिए जा रहे थे, फिर भी ये दोनों शोर कर रहे थे। मतलब मम्मी पापा नीचे ही सो रहे थे। मैंने इनको बोला कि चलो मैगी बना लेते हैं, मैगी इजी भी होता है, जल्दी भी बन जाता है और टेस्टी भी होता है। लेकिन मेरी बहन ने बोला नहीं, हम सैंडविच बनाएंगे, मैं अपनी स्टाइल का सैंडविच बनाऊंगी। और उसमें मेरे भाई ने उनका पूरा साथ दिया। तो ये दोनों यहाँ पे काम कर रहे थे, मैं खड़ी होकर बस देख रही थी। जब खाने का टाइम आएगा तो मैं आ जाऊंगी मुंह उठा के। मेरे भाई बहन को मेरी खुशी देखी नहीं गई, तो उन्होंने बोला कि चलो तुम चाय बनाओ। वैसे ही मैं इस घर की चाय वाली तो हुई। मेरी बहन सैंडविच में पता नहीं क्या क्या डाल रही थी, क्यूकम्बर, गार्लिक, अनियन। मैंने बोला कि भाई मैं खुद का सैंडविच बना लूंगी, मुझे ये सब नहीं चाहिए अपने सैंडविच में। तो मैं चाय को बनाने के साथ साथ अपना सैंडविच भी बनाने लगी। मैंने बस बटर डाला था, चीज डाला था और ये पिज्जा सॉस। फिर हमने सारे सैंडविच को ओवन में रख